हेलो एवरीवन, हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, दिस इज़ महेश शाह फ्रॉम सूरत। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस वीडियो इज़ फॉर स्टैंडर्ड 7, सेमिस्टर 2, चैप्टर 1, मेडिवल गुजरात, सब्जेक्ट सोशल साइंस। सो फ्रेंड्स, आफ्टर दिवाली इन दिस कोरोना क्रूशियल टाइम, वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर स्टडी again. This is very important chapter for general knowledge, because whenever you are attempting some competitive exams, for example IAS, IPS, this kind of exam, these questions will be asked in that kind of exams. Particularly when you are attempting GPSC, then this kind of history of Gujarat is very important. This chapter is belong to history. In this chapter we find many facts about our ancient history, golden time of Gujarat, when the development of architecture and culture flourished very well. So I heartily welcome you, all of you, to study semester 2 section. There are total 12 chapters given into Gujarat board textbook. So this video is for GBSC board. In first chapter, chapter number 1, medieval Gujarat, we start with introduction. Then we will gain the information of Chavda dynasty. Then after we studied about Solanki dynasty. Then after Waghela dynasty. Afterwards we studied administration during Solanki era, architecture and culture. And in the last, there is an exercise given. So it is very important that we are all living in Gujarat state, so we should know all kind of details of our state. So that details only we can gain, or we get the information about that details from history only. So let's start the chapter, medieval Gujarat. This is the map of Gujarat. See, these are the different kind of district of our Gujarat. So in your textbook, see all kind of district: Ahmedabad, Surendranagar, Morbi, Kutch, Jamnagar, Dwarka, Porbandar, Junagadh, Gir Somnath, Amreli, Bhavnagar, Botad, Bharuch, Surat, Tapi, Dang, Navsari, Valsad, Panchmahal. So Gujarat is one of the ancient state. Because when we talk about the first civilization of our country, Harappa and Mohenjo-daro civilization, at that time Lothal was the port which located in our state, and that was the hub of transportation and business. We done international trade from Lothal. So prosperity of Gujarat is not we gained from last few years, but it is approximately 2500 years old prosperity we have that we are enjoying today. So what is the thing mentioned in your textbook? So a man roamed about a village street playing a song on his Ravan Hatha. What is Ravan Hatha? So see, this is the Ravan Hatha. A bow, violin. Now why this name is given to this instrument? Because this was played by Ravan. The Indian musical instrument Ravan Hatha derives its name from the demon king of Lanka, Ravan, right? To make happy Lord Shiva, he played this instrument, and he was
a great musician. He composed music as well as he was a singer. He was a great king, architecture also. So Ravan was one of the multi-talented person of our history, Indian history basically. But due to his some of the bad work, his name is listed into the bad person. So boys, it is depend on us that what kind of future we want. In history, what do you wish? That people remember you due to your good work, noble work, or your bad work. So ये choice जो है वो हमारी है कि हमें क्या करना है. ये रावण हाथा नाम पड़ा है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, रावण के नाम से पड़ा है. तो वो खुद ये बजाता था, तो उसको म्यूजिक का भी नॉलेज था. इतना मल्टी टैलेंटेड पर्सन था, इतना ग्रेट किंग था, इतना पावरफुल रूलर था, फिर भी उसके जो वर्क थे वो रॉन्ग डायरेक्शन में थे. उसकी वजह से उसका नाम आज भगवान के जैसा नहीं लिया जाता है. तो दिस इज़ अवर चॉइस दैट व्हाट काइंड ऑफ फ्यूचर वी वांट. ओके, सो दिस इज़ रावण हाथा. अ ग्रुप ऑफ स्मॉल चिल्ड्रन वाज आल्सो रोमिंग अलोंग विथ हिम. ही कंटिन्यूड टू सिंग द सेम सॉन्ग रिपीटेडली. The words of which were Chela Jire Patanti Patola Mongala Vajo. So what is this Patola and why Patan is famous for that? So Patola is one kind of sari which generally wear by your mother or elder sister in some kind of occasion. As to मॉडर्न टाइम है इसलिए जीन्स टी शर्ट बहुत चलते हैं ये सब. पर कुछ जब ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स होते हैं तब ये सब मैरिज जैसे कुछ होता है तो ये सब पहना जाता है. तो पटोला इज़ वन काइंड ऑफ टाइप ऑफ साड़ी, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं. और ये पाटन के जो पटोला है वो बहुत ही फेमस है, उसके ऊपर ये पूरा गाना बना है. अब ये किस तरह से बनते हैं ये देखिए, यहाँ पे इस तरह से उसको हाथ से बनाया जाता है, हैंडमेड होता है, इसलिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है. अमोंग द चिल्ड्रन हु सेंग अलोंग विद द सिंगर वॉज प्रतीक. व्हेन ही रिटर्न होम ही आस्क्ड हिज ग्रैंडफादर अबाउट द पटोला ऑफ पाटन. प्रतीक ग्रैंडफादर हैड अ वेल्थ ऑफ हिस्टोरिकल एंसेडॉट्स. वाइल टेलिंग प्रतीक अबाउट पटोला he informed him about the historical city Anhilwad Patan. So Anhilwad Patan, Patan के नाम से ये पटोला फेमस हुआ, इसलिए पाटन की हिस्ट्री जानना ज़रूरी है. तो गुजरात हिस्ट्री टाइमलाइन यहाँ पे एक है, कौन सी डायनेस्टी कब यहाँ पे रूल करती थी. मौर्य डायनेस्टी, संप्रति मौर्य, क्षत्रप डायनेस्टी, गुप्ता एम्पायर, मैत्रक डायनेस्टी, पोस्ट मैत्रक, सोलंकी डायनेस्टी, वाघेला डायनेस्टी. तो सोलंकी डायनेस्टी, वाघेला डायनेस्टी के बारे में हमें बात करनी है. तो मेडिवियल पीरियड हम किसको बोलेंगे, मेडिवियल एज किसको बोलेंगे. तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि 700 CE to 1300 CE, यहाँ पर अगर आप देखें तो ये 700 to 1300, ये जो पीरियड है दिस इज़ कॉल्ड मेडिवल एज ऑफ गुजरात. ठीक है, 1300 बेसिकली जो टाइम लिमिट दिया गया है वो है 746 CE to 1304 CE, अप्रोक्सीमेटली फॉर अबाउट 560 ईयर्स एगो द चावड़ा, द सोलंकी एंड द वाघेला डायनेस्टी. दिस वन सोलंकी, वाघेला, चावड़ा इज नॉट मेंशन हियर बट इट इज देयर. एंड वाघेला डायनेस्टीज रूल्ड ओवर गुजरात. ड्यूरिंग देयर रीन द कैपिटल ऑफ देयर किंगडम वॉज अनहिलवाड पाटन. वेर इज द पाटन, वी हैव टू फाइंड दिस, दिस इज द पाटन. तो ये लोग जब रूल करते थे, चावड़ा, वाघेला, सोलंकी, वो टाइम पे जो कैपिटल हुआ करता था वो है पाटन. और आज की डेट में जो हमारा कैपिटल है वो है
गांधीनगर यहाँ पे देखिए, पर पहले के ज़माने में जो था वो पाटन हुआ करता था। ड्यूरिंग देयर रीन द कैपिटल ऑफ देयर किंगडम वॉज अनहिलपुर पाटन विच लेटर केम टू बी नोन एज अनहिलवाड़ पाटन। तो ये अनहिलपुर पाटन पहले इस नाम से जाना जाता था, बाद में वो पहचाना जाने लगा अनहिलवाड़ पाटन। करंटली अनवाड़ा विलेज दैट इज सिचुएटेड टू द वेस्ट ऑफ पाटन वॉज ओरिजिनली नोन एज अनहिलवाड़। पर आज की डेट में तो वो अब छोटा सा गांव बचा है जो अनवाड़ा विलेज के नाम से जाना जाता है, और वो पाटन की वेस्ट डिरेक्शन में है, यानी यहीं यहाँ पे कहीं पे होगा वो, ठीक है। और वो पहले के ज़माने में अनहिलवाड़ के नाम से जाना जाता था। अब ये अनहिलवाड़ नाम कैसे हुआ इसकी भी एक हिस्ट्री है, तो वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे पहले मैं आपको पाटन का लोकेशन दिखा दूँ। ये देखिए मेहसाणा में है पाटन, अहमदाबाद से आगे यहाँ पे भी एक मैप है। ये देखिए ये रहा पाटन, ये गांधीनगर, ये अहमदाबाद, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द हिस्टोरिकल टेक्स्ट द चावड़ा डायनेस्टी रूल ओवर पंचासर। अब पंचासर कहाँ पे है, तो ये है पंचासर, सी यहाँ पे चावड़ा डायनेस्टी रूल करते थे। इस रूलर जय सिकरी अटेंड मैट्रेडोम इन अ वॉर। तो जय सिकरी की मैंने पिक्चर ढूंढने की कोशिश की थी पर वो मिली नहीं, पर चावड़ा डायनेस्टी के जो रूलर थे ये हैं, जय सिकरा, वनराज चावड़ा, योगराज चावड़ा, सेमराज चावड़ा, चमुंडा चावड़ा एंड घाघड़ा चावड़ा। 690 to 942 इतने सालों तक इन्होंने गुजरात पे रूल किया। अब ये जय सिकरी जब शहीद हो गए वॉर में, हिज सन वनराज चावड़ा, वनराज चावड़ा कौन है, तो वनराज चावड़ा की फोटो है यहाँ पे, दिस इज वनराज चावड़ा, जय सिकरी का सन, यहाँ पे देखिए। चावड़ा वंशज गुजरेश्वरी अण हिलपुर पाटन प्रति क्षत्रिय शिरोमणि वीर वनराज, क्षत्रिय थे ये। वनराज चावड़ा रिकैप्चर्ड हिज फादर्स किंगडम। ये पंचासर जो जिसके जिसको बचाने के बैटल में जय सिकरी मैट्रेडोम को अटेंड किए थे, वो पंचासर वनराज चावड़ा ने रिकैप्चर कर लिया। इन प्लेस ऑफ द रुइन किंगडम द ही एस्टैब्लिश अ न्यू किंगडम ऑन द बैंक ऑफ द रिवर सरस्वती। तो वनराज ने अब पंचासर को एस्टैब्लिश करने के बदले ये सरस्वती रिवर के पास एक नया किंगडम एस्टैब्लिश किया, विच वॉज नोन एज द अनहिलवाड़ पाटन, जिसको नाम दिया गया अनहिलवाड़ पाटन। यहाँ पर ये पंचासर है और अनहिलवाड़ पाटन यहाँ पे ये जो एस्टैब्लिश किया वो किसने किया, वनराज चावड़ा ने किया, जिसको नाम दिया गया अनहिलवाड़ पाटन। इट इज़ बिलीव्ड दैट हिज फ्रेंड अनहिल असिस्टेड हिम इन एक्वायरिंग द किंगडम एंड हैंस द टेरिटरी वॉज नेम्ड अनहिलवाड़ पाटन आफ्टर हिम। तो ऐसा बोला जाता है कि वनराज चावड़ा के जो फ्रेंड थे अनहिल गाडरिया, ये देखिए, पाटन एन एंशियंट फोर्टिफाइड सिटी वॉज फाउंडेड इन 745 AD बाई वनराज चावड़ा द मोस्ट प्रोमिनेंट किंग ऑफ द चावड़ा किंगडम। ही नेम्ड द सिटी अनहिलपुर पाटन और अनहिलवाड़ पाटन आफ्टर हिज क्लोज फ्रेंड एंड प्राइम मिनिस्टर अनहिल गाडरिया। तो इन्होंने वनराज चावड़ा को हेल्प की थी और इसकी वजह से, उनको एक रिस्पेक्ट देने की वजह से, वनराज चावड़ा ने वो पूरे टेरिटरी को नाम दे दिया अनहिल के नाम से अनहिलवाड़। द चावड़ा डायनेस्टी रूल ओवर गुजरात फॉर अप्रोक्सीमेटली 196 years। देयर आफ्टर द सोलंकी डायनेस्टी रूल्ड ओवर गुजरात। तो चावड़ा डायनेस्टी ने 196 years तक गुजरात पर रूल किया, उसके बाद
सोलंकी डायनेस्टी, गुजरात में सोलंकी डायनेस्टी का रूल स्टार्ट हुआ। तो अब सोलंकी डायनेस्टी को हम देखते हैं, ये है सोलंकी डायनेस्टी, ये पूरा रीजन है वो। ड्यूरिंग द रूल ऑफ द सोलंकी डायनेस्टी गुजरात बिकेम वेरी प्रॉस्परस। सोलंकी डायनेस्टी के टाइम पे गुजरात बहुत ही प्रॉस्परस था। द राजपूत इरा सो अनहिलवाड़ पाटन इमर्ज एज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल किंगडम। द किंग ऑफ दिस डायनेस्टी मूलराज सोलंकी, ये मूलराज सोलंकी है। भीमदेव सोलंकी, ये भीमदेव सोलंकी है। और ये सिद्धराज जयसी, ये सिद्धराज जयसी है। और कुमारपाल वेर अमोंग द ग्रेट रूलर, ये सब सोलंकी डायनेस्टी के ग्रेट रूलर थे। श्री हेमचंद्राचार्य द फेमस स्कॉलर श्री हेमचंद्राचार्य, तो ये हेमचंद्राचार्य है। देखिए यहाँ पे सब, ये ओरिजिनल फोटो है हेमचंद्राचार्य जी की, और ये सिद्धराज जयसी है। श्री हेमचंद्राचार्य वॉज पेट्रोनाइज्ड ड्यूरिंग द रूल ऑफ सिद्धराज जयसी। ड्यूरिंग हिज रीन अनहिलवाड़ पाटन बिकेम मेन सेंटर ऑफ एजुकेशन एंड वॉज नॉन एज विद्याधाम। तो इनके टाइम पे ये जो पाटन था वो एक सेंटर हुआ करता था स्टडी के लिए, और उसको नाम दिया गया था विद्याधाम। ऑन हिज प्रपोजल बिकेम द मेन सेंटर ऑफ एजुकेशन एंड वॉज नॉन एज सॉरी ऑन हिज प्रपोजल श्री हेमचंद्राचार्य रॉट अ बुक ऑन ग्रामर सिद्ध हेम शब्दानुशासन। तो आचार्य हेमचंद्राचार्य ने एक बुक लिखी ग्रामर की, संस्कृत ग्रामर की, जिसको नाम दिया गया सिद्ध हेम शब्दानुशासन। तो सिद्ध हेम शब्दानुशासन में सिद्धराज जयसी और हेमचंद्राचार्य दोनों नाम को जोड़ के एक नाम दिया गया ये बुक को। आफ्टर हिज कंप्लेंशन द बुक वॉज प्लेस ऑन द सीट टाइड ऑन टू एन एलिफेंट एंड प्रोसेशन वॉज कैरिड थ्रू आउट द सिटी। पहले के ज़माने में एजुकेशन को इतना इम्पोर्टेंट दिया जाता था। अब ये फर्स्ट ग्रामर बुक थी वो टाइम की संस्कृत की, तो इसको इतना इम्पोर्टेंस दिया जाता था कि जब भी कोई ऐसा फेस्टिवल वगैरह होता था वो टाइम पे ये बुक को एलिफेंट के ऊपर रख के पूरे टाउन में उसको घुमाया जाता था। और बोथ द किंग सिद्धराज जयसी एंड कंपोजर श्री हेमचंद्राचार्य अकम्पनाइड द प्रोसेशन ऑन फुट। और ये सिद्धराज जयसी, ये और आचार्य हेमचंद्राचार्य, इतना बड़ा किंग, इतने बड़े स्कॉलर, इतने बड़े गुरु, और फिर भी वो लोग चलते थे, वो कोई भी रथ या हॉर्स के ऊपर नहीं बैठते थे, वो प्रोसेशन के साथ में चल के पूरा टाउन में घूमते थे, इतना रिस्पेक्ट देते थे। इट वॉज द फर्स्ट टाइम दैट अ लिटरेरी टेक्स्ट वॉज गिवन सच इनोरमस रिस्पेक्ट। तो लिटरेरी वर्क को, लिखे हुए वर्ड्स को इतनी रिस्पेक्ट आज से पहले किसी ने नहीं दी थी, ये फर्स्ट टाइम था। द प्रॉस्पेरिटी ऑफ गुजरात रीच्ड इट्स एपेक्स ड्यूरिंग द रीन ऑफ कुमारपाल। कुमारपाल के टाइम पे ये जो गुजरात की प्रॉस्पेरिटी थी वो एपेक्स यानी हाईएस्ट लेवल पे थी। एट दिस टाइम द एमलेगमेशन ऑफ नॉन वायलेंस प्रॉस्पेरिटी एंड एजुकेशन। एमलेगमेशन मीन्स मिक्सिंग, किसका? नॉन वायलेंस, जिसको हम अहिंसा बोलते हैं, प्रॉस्पेरिटी यानी जिसको हम लक्ष्मी बोलते हैं, और एजुकेशन यानी जिसको हम सरस्वती बोलते हैं, वॉज नोटिस्ड इन अनहिलवाड़ पाटन। अनहिलवाड़ पाटन में सब लोग खुश, सब लोग पढ़े लिखे, सब लोगों के पास बहुत पैसा, सब हैप्पी लोग थे। द किंग ऑफ द सोलंकी डायनेस्टी व ग्रेट रूलर। सोलंकी डायनेस्टी के जो किंग थे वो बहुत ही अच्छे रूलर थे। हाउएवर सिक्स ऑफ दिस रूलर्स रिनाउंस्ड देयर थ्रोन्स टू बिकेम हर्मिट्स। इसके छह ऐसे रूलर थे जिन्होंने अपना राजपाट छोड़ के सन्यासी बन गए। मोर इन्फॉर्मेशन ऑन दिस कैन बी ऑब्टेन फ्रॉम लाइब्रेरी। तो सिद्धहेम शब्दानुशासन बुक, ग्रामर बुक लिखी गई, हेमचंद्राचार्य जी ने लिखी, और
सोलंकी डायनेस्टी के जो रूलर थे वो सन्यासी भी बन जाते थे, यानी उनको ऐसा कोई भी ग्रेडीनेस नहीं था। वो जो भी वर्क करते थे वो अपनी प्रजा के लिए करते थे, अपने लोगों के लिए करते थे। तो खाली किंग नहीं, यहाँ की जो क्वीन थी वो भी बहुत ही एडवांस थी, जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे ये वीडियो के पार्ट टू में। तो यहाँ तक जो भी आपको मैंने एक्सप्लेन किया, अगर उसमें कोई भी डाउट हो तो आप मुझे टेक्स्ट करके पूछ सकते हो, और इसके रिगार्डिंग ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको इंटरनेट से ढूंढ के रखनी है। जब कोई एक्सरसाइज होगी तो वहाँ पे वो आपको यूज़ करनी है, ठीक है? तो आफ्टर दिवाली, दिस इज़ फर्स्ट चैप्टर ऑफ सेमिस्टर टू, 12 चैप्टर्स आर देयर, दिस इज बिलोंग्स टू हिस्ट्री। वॉट एवर डाउट्स यू हैव यू कैन आस्क मी एंड पे अटेंशन टू योर स्टडी। स्टिल कोरोना इज देयर, डोंट गो आउटसाइड द होम, वॉश योर हैंड्स मैनी टाइम्स, वेयर मास्क वेन एवर यू आर गोइंग टू आउटसाइड द होम, एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, स्टे होम, स्टे सेफ, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच।